हेलो गाइस, मैं हूं मनीष और आप देख रहे हैं हमारा चैनल A to Z वीडियोस। तो गाइस, आप में से कुछ लोग सोचते होंगे जो मोबाइल फोन हम यूज करते हैं या फिर उस पर किसी और से बात करते हैं वो इतनी दूर दूर तक वायरलेसली तरीके से हो जाती है, जो कि ऐसा नहीं है गाइस। हम जब हम मोबाइल पर बात करते हैं तो हमारा मोबाइल वायरलेस तरीके से 1 या 2 किलोमीटर के दायरे में किसी टावर से कनेक्ट होता है गाइस। वहां से ऑप्टिकल फाइबर केबल की मदद से किसी सर्वर तक जाकर और दूसरे टावर तक पहुंचता है गाइस, जो कि सबसे ज्यादा क्रेडिट ऑप्टिकल फाइबर केबल्स को जाता है, जो कि समुद्रों या फिर किसी भी स्थल रूप से धरती के अंदर से गई हुई होती है। तो गाइस, कुछ लोग सोचते हैं सभी वायरलेस होता है। तो गाइस, ये ऐसा नहीं है। हमारी बातें ऑप्टिकल फाइबर सिग्नल से होती है, जो कि बहुत ज्यादा स्पीड से काम करते हैं। जो कि फाइबर केबल्स होती है, इनके अंदर बहुत छोटे छोटे वायर्स होते हैं, जो कि हमारा सिग्नल बहुत तेजी से पलक झपकते ही हमारा सिग्नल एक ओर से दूसरी ओर चला जाता है, किलोमीटर का फासला आसानी से कर लेता है गाइस। तो गाइस, क्या यह बात आपको पहले से ही पता थी? नहीं पता थी गाइस? तो अभी हमें कमेंट में जरूर बताना। और गाइस, ऐसी अमेजिंग और टेक्निकल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो गाइस, तब तक मिलते हैं किसी नई वीडियो या नई टॉपिक पर। तब तक के लिए गुड बाय।